हीटिंग रॉड से पानी गर्म करते वक्त ये गलती बिल्कुल भी मत करना। नंबर 1, पहली बार हीटिंग रॉड यूज कर रहे हो तो घर वालों को ये बता देना कि पानी कितना गर्म है, ये चेक करने के लिए छुए नहीं। नंबर 2, कभी भी स्टील या लोहे की बाल्टी में पानी गर्म मत करना, हमेशा प्लास्टिक की बाल्टी ही यूज करना। नंबर 3, कभी भी प्लास्टिक की बाल्टी में हीटिंग रॉड ऐसे साइड में मत लटकाना, क्योंकि कई बार बाल्टी पिघल जाती है। नंबर 4, अगर पुराने वाले रॉड में सफेद परत जम गई है तो पहले उसे साफ कर लेना, वरना होगा कुछ नहीं, बस बिजली का बिल ज्यादा आएगा। नंबर 5, और हाँ, हमेशा सस्ते और बिना ISI मार्क वाले हीटिंग रॉड ही लेना, अगर आपको जान प्यारी नहीं है तो।